हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, सर्दियाँ चल रही हैं, काफ़ी जुकाम बुखार सब फैल रहे हैं लोगों में। तो एक बढ़िया सी रेसिपी लाई हूँ आपके लिए। ये है काढ़ा और ये बहुत ही पीने में भी बहुत टेस्टी है और बहुत ही ज़्यादा इसके बेनिफिट्स भी हैं और इसको बनाना भी बहुत ही इजी है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन में 1 गिलास पानी डाल लिया है। फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम ऑन कर लेते हैं और इसको गर्म करते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने ये काली मिर्च ले ली है जिसको मैं थोड़ा दरदरा सा कूट लेती हूँ और इसको हम इसमें डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने ये 2 छुआरे लिए हैं, जैसे खजूर भी बोलते हैं, और इनको मैं बढ़िया से उबाल लूँगी। यहाँ कुछ किशमिश ली हैं और कुछ तुलसी पत्ते लिए हैं और यहाँ मैंने जैगरी लिया है जिसे गुड़ कहते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने 2 इलायची और 2-3 लौंग ली हैं और ये इलायची को मैं थोड़ा खोल लूँगी और इस तरह से इनके बीज निकाल के फिर इसमें डालूँगी। इससे इसका रस बढ़िया से इसमें आ जाएगा। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने दालचीनी पाउडर लिया है। आपके पास अगर साबुत है तो आप साबुत भी टुकड़ा डाल सकते हैं, तो लेकिन मैंने इसको पीस कर रखा हुआ है। तो इस तरह से बढ़िया सा हम इसको उबाल देंगे और उसको ढक देंगे कुछ देर के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने 1 गिलास पानी लिया है और हम इसको मतलब काफ़ी देर तक उबालेंगे, मतलब कुछ पानी कम हो जाए इतना हम इसको उबालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया से हमारा काढ़ा जो है उबल गया है। और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं फ्रेंड्स। खांसी जुकाम बुखार कुछ भी हो, किसी भी तरह की खांसी हो, क्योंकि मेरे हस्बैंड को खांसी जुकाम और बुखार हो गया था और मैंने एक काढ़ा उनको यही इसी तरह का काढ़ा मैंने इनको बनाकर पिलाया और उनको बहुत आराम मिला था फ्रेंड्स। और आज मैं इनको सेकंड टाइम पिला रही हूँ क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला था। तो इन्होंने मुझे बोला कि मेरे लिए फिर से काढ़ा बनाओ, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मतलब खांसी की वजह से उनकी मतलब पूरी छाती जाम हो गई थी, तो बहुत परेशान थे वो। और मेरे इस काढ़े की वजह से उनको बहुत ज़्यादा उनको आराम मिला है। उन्होंने कोई खांसी की दवाई नहीं पी, कोई उन्होंने सिरप नहीं पिया। इस काढ़े से ही उनको बहुत आराम मिला है फ्रेंड्स। तो अगर आपकी फैमिली में भी किसी को खांसी जुकाम या बुखार वगैरह कुछ भी हो जाता है फ्रेंड्स, तो आप इस तरह से काढ़ा बनाकर उसे पिलाइए। आपको दवाई भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा आराम देता है। या फिर जिसे कहते हैं ना रामबाण, तो बस वही समझिए। ये जो वायरल आजकल फैल रही हैं, सीज़न चेंज होता है, मौसम चेंज होता है, तो खांसी जुकाम बुखार वगैरह फैलने लग जाते हैं, वायरल फैलने लग जाता है, तो ये बहुत आराम देता है फ्रेंड्स। और इसका एक्सपीरियंस ये मैं अब की बात नहीं बता रही हूँ फ्रेंड्स, जो कोरोना टाइम चल रहा था फ्रेंड्स, उस टाइम में भी इस काढ़े ने इतना मतलब अच्छा इफेक्ट दिखाया था ना, बहुत ही ज़्यादा। तो कोरोना के टाइम में भी हम सब ने एक काढ़ा पिया था। तो फ्रेंड्स, ये सच में बहुत ज़्यादा गुणकारी है, बहुत ज़्यादा इसके बेनिफिट्स हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने 1 गिलास पानी लिया था जो लगभग उबल कर आधा हो चुका है और बस हमें इतना ही पकाना है। और हाँ फ्रेंड्स, इसमें एक चीज़ और जो है वो मैं भूल गई, वो मैं अभी डालती हूँ और थोड़ा सा फिर मैं उबाल लूँगी। जी हाँ फ्रेंड्स, अदरक, ये तो मैं भूल गई थी, सॉरी। ये भी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स।
और सर्दियों का मौसम है, इस टाइम तो अदरक भी बहुत हो जाती है। तो इस तरह से मैंने इसको कद्दूकस से ग्रेट कर लिया है और इससे क्या होगा, ये रस जो है बहुत जल्दी हमारे काढ़े में मिक्स हो जाएगा, हमें बहुत ज़्यादा नहीं उबालना पड़ेगा। तो अब अदरक में डालना भूल गई थी फ्रेंड्स, तो मैंने अभी अदरक डाला है इसमें। तो बस 1-2 मिनट और उबाल लेते हैं इसको अच्छे से। तो बस इतना ही हम उबालेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, बस 1 मिनट हम इसको उबालेंगे और इतने में ही हमारा जो अदरक का पूरा रस है वो इसमें निकल आएगा, क्योंकि हमने इसको अदरक को ग्रेट करके डाला है। तो लीजिए फ्रेंड्स, बस हो गया ये, बहुत ज़्यादा इसको उबालने की ज़रूरत नहीं है, ये बढ़िया हो गया है। और ये गैस की फ्लेम में बंद कर देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे वैसे मुझे कुछ छानने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप इसको छानना चाहो तो आप इसको छान सकते हैं, लेकिन मेरे हस्बैंड इसी तरह से पीना पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें मैंने सारी चीज़ें ऐसी डाली हैं जो खाने में बहुत अच्छी हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। अगर आप इसे छानना चाहते हैं तो आप इसे छान सकते हैं, बट मेरे हस्बैंड को ये ऐसे ही बहुत पसंद है, वो सारी चीज़ें खा लेते हैं, क्योंकि इसमें किशमिश और ये खजूर, इलायची, लौंग, अदरक वगैरह है, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी रहती हैं हेल्थ के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा रहता है। लेकिन अगर आपका मन नहीं करता है इस तरह से, तो आप इसे छान सकते हैं और फिर जो ये खजूर है, ये जो हमने छुआरा डाला है और जो हमने किशमिश डाली है, वो निकाल कर आप खा लीजिएगा गरम गरम ही। तो ये बहुत ही अच्छा रहता है हमारी हेल्थ के लिए। तो इस तरह से अगर तबीयत ख़राब हो तो इस तरह से घर में अपने सदस्य को काढ़ा बना कर दीजिए, बहुत ही जल्दी आराम मिलता है और आपको दवाई से भी छुटकारा मिल जाएगा। तो आपको कोई भी सिरप या फिर दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इनको काढ़ा दे देते हैं और इनको ये काढ़ा बहुत पसंद है। तो इनको जब से खांसी जुकाम बुखार हुआ था, ये सेकंड टाइम पी रहे हैं फ्रेंड्स, और इन्होंने खांसी के लिए अभी तक कोई भी सिरप वगैरह नहीं पिया है। हाँ, बस बुखार के लिए 1-2 बार टैबलेट्स ली थी, लेकिन इनको काढ़े से बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप भी अपने घर में अगर बच्चों को या बड़ों को बुखार जुकाम या फिर खांसी वगैरह हो जाती है, इस तरह से पिलाइए, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ एक बात याद रखनी है कि आपको ये काढ़ा पीकर थोड़ी देर के लिए सो जाना है, ताकि इसका पूरा फ़ायदा आपको हो। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, टाटा, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।